डीजे मिक्स बाय जय श्री स्टूडियो जगतपुरा। मेरा के तो सपना मेरे क्यों दिख रे बेईमान मोहब्बत मेरा के तो सपना मैं क्यों दिख बेईमान मोहब्बत मेरा के तो सपना मैं क्यों दिख बेईमान मोहब्बत मेरा के तो धीरे धीरे मारा रे मन में मस्ती छाई रे खुआ बिट देख के बेजो मारा मन मेरे मस्ती छाई रे खुआ बिट देख के बेजो मारा मन मेरे मस्ती छाई रे खुआ बिट देख के बेजो मारा मन में मस्ती छाई रे खुआ बिट देख के बेजो मारा मन में पुण आवे गोरबाए ली उठे तेरे झेलेरी पुण आवे गोबाए ली उठे तेरे झेलेरी पुण आवे गोरबाए ली उठे तेरे झेलेरी पुण आवे गोरबाए ली उठे तेरे झेलेरी मिलबे पुण आवे धीरे धीरे थार मारा रोता बिड वाले आफन को कर लिए लाल धर मर रोता बिड वाले आख्या को कर लिए लाल धर मर रोता बिड वाले आख्या को कर लिए लाल धर मर रोता बिड वाले आख्या को कर लिए लाल धर मर रोता बिड वाले आख्या को गिर लिए लाल धर मर रोता थारो आता यार केरा दियो चेत जटाणी न सपनो थारो आता यार केरा दियो चेत जटाणी न सपनो थारो आता यार केरा दियो चेत जटाणी न सपनो थारो आता यार केरा दियो चेत जटाणी न सपनो थारो
धीरे मिल बिलकत आवे गिर दोसा में फोना में रोबाड़े मिल बिलकत आवे गिर दोसा में फोना में रोबाड़े मिल बिलकत आवे गिर दोसा में फोना में रोबाड़े मिल बिलकत आवे गिर दोसा में फोना में रोबाड़े मिल बिलकत आवेगी। धीरे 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 बीरा का बाला सू ज्यादा दूंगी प्यार प्रेमी ने बीरा का बाला सू ज्यादा दूंगी प्यार प्रेमी ने बीरा का बाला सुर ज्यादा दूंगी प्यार प्रेमी ने बीरा का बाला सू ज्यादा दूंगी प्यार प्रेमी ने बीरा का बाला सू। This song is presented by तिलको साजन लव की सजना एंड पार्थ म्यूजिक कंपनी प्रहलाद मीणा पड़वा और इसके निर्माता निर्देशक हैं प्रहलाद मीणा रेलवे पड़वा बस्सी। मोबाइल नंबर 9939197853 और इस सुपरहिट प्रोग्राम के गायक कलाकार हैं विश्राम भंडारे। मोबाइल नंबर 9928503496। सीताराम भंडारे मोबाइल नंबर 9982904942 और सिंटू गोपालपुरा मोबाइल नंबर 9928318402। पकड़ आंगली मत डांट कोचिंग को है गोट पकड़े आंगली मत डांट कोचिंग को है गोट पकड़े आंगली मत डांट कोचिंग को है गोट मसेंदा पकड़े आंगली मत डांट कोचिंग को है गोट मसेंदा पकड़े आंगली। डिजिटल पार्टनर तिलको साजन लव की सजना एंड पार्थ म्यूजिक कंपनी प्रहलाद मीणा पड़वा। काई सुर पूछो पडवाला दुआ दे रही से टोल आसो काई सो पूछो पडवाला दुआ दे रही से टोल आसो काई सुर पूछो पडवाला दुआ दे रही से टोल आसो काई सुर पूछो पडवाला दुआ दे रही से टोल आसो काई सो। छोरी मारो फिट मेरे मन को लाग कोचिंग में आवे याद छोरी मारो फिट मेरे मन को लागे कोचिंग में आवे याद छोरी मारो फिट मेरे मन को लागे कोचिंग में आवे याद मारो फिटवा मेरे मन को लागे कोचिंग में आवे याद मारो फिटवा में। धीरे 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 गुड़ की रसोवे पडवाली छाती पर फोटो लिए रोज नाई गुड़ की सोवे पडवाली छाती पर फोटो लिए रोज नाई गुड़ की सोवे पडवाली छाती पे फोटो लिए रोज नाई गुड़ की रसोवे पडवाली छाती पे फोटो लिए रोज नाई गुड़ की।
चैनल ने सब्सक्राइब कर दियो और या घंटी का निशान पर जरूर दबाओ।